नमस्कार जी, जय माता दी, जय श्री राम। और ये पैड आज हमारे पास आया है बहुत दूर से। ये देखिए, बेचने वाले भैया का एड्रेस है इसमें, पोस्ट जमूरी, शायद ये छत्तीसगढ़ या झारखंड के पास है, ये आसपास में। ये आया है इसमें 20 प्रो पैड, एसपीडी 20 प्रो, जो कि डेड कंडीशन में है जैसे भैया ने बताया। और ये 1 महीने से, लगभग 1 महीने से डेड है ये ऑक्टोपैड जो है, लेकिन ये हुआ नहीं है वहाँ पर भी। तो अब इसे मैं खोलूँगा, ठीक है। अभी मैंने खोला नहीं है, सील पैक है। खोल के फिर से चेक करूँगा कि क्या इसमें प्रॉब्लम है, क्या नहीं है। ये हो सकता है, नहीं हो सकता है, और सामने वाले ने इसके अंदर क्या काम किया है, क्या नहीं किया है, और ना होने का कारण क्या रहा है, क्या वजह हुई है, वो भी मैं वीडियो में बताऊँगा, ठीक है। तो चलो इसको खोलते हैं, खोलने के बाद मैं मिलता हूँ। तो भैया के पैड में ये निकला है इसका ओरिजिनल अडाप्टर, ठीक है। ये रहा है पैड, और इसको पैड को मैं निकालता हूँ अभी। काफ़ी अच्छी पैकिंग करके भेजा है। आप भी अगर कुरियर से सामान भेजें कभी भी, तो ऐसे ही अच्छी पैकिंग करके भेजें, ताकि टूट फूट का कोई किसी प्रकार का डर ना रहे, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप, ये है आपका 20 प्रो पैड, और पैड बिल्कुल न्यू कंडीशन में है यार। ये आप देख सकते हो, बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में, ऐसा लगता है कि यूज ही नहीं किया है, ठीक है। देखिए कितना सॉफ्ट कंडीशन है इसका, रबड़ वगैरह किट से ही पता चल जाता है कि कितना यूज हुआ है पैड ये, ठीक है। स्टिक्स के भी निशान नहीं है इसके ऊपर। तो इसको मैं चेक करेंगे, अभी खोलते हैं इसको अंदर से, फिर देखते हैं। पहले सप्लाई लगाऊंगा, फिर देखते हैं। अडाप्टर इसका मैंने लगा लिया है, ये बोर्ड में मैंने इसका अडाप्टर लगाया है, और पैड में भी लगा दिया है। और इसको करता हूँ मैं ऑन। ये देखिए, लाइट आई और ये बंद हो गया, दिख रहा है, लाइट आई और बंद हो गया। शायद आपको नहीं दिख रहा हो, अभी ऐसे उठा देता हूँ इसको। ये देखिए, लाइट आई और बंद हो गया। चलिए, अभी जो मुझे इसमें दिखाई दे रहा है वो दिख रहा है, आप भी देख सकते हैं। रेगुलेटर आईसीज वगैरह इसकी कुछ निकाल कर चेंज की गई हैं, या निकाल कर देखा गया, वापस उन्हीं को लगाया गया है। मदरबोर्ड अभी मैंने खोला नहीं है, इसको भी अभी मैं देखता हूँ खोल के। अभी इसके अंदर फिजिकली ज़्यादा कुछ मुझे दिखाई नहीं दे रहा है क्या हुआ। इसको ओपन करते हैं, फिर देखते हैं। अभी इसके मदरबोर्ड की जो कंडीशन है, इसमें काम किया गया है। ये यहाँ पे पूरा इनमें हीट वगैरह कुछ लगाया गया है, और ये पीसीबी यहाँ से फूल गई है। मैं आपको सर कैमरे में ना दिख रहा हो, लेकिन ये पीसीबी इस जगह से यहाँ से ये फूली हुई है, उठी हुई है, ठीक है। ये यहाँ पर काम सारा किया गया मदरबोर्ड में, आईसी वगैरह रिवॉल्व की गई हैं दोबारा। और ये मदरबोर्ड मैंने अब दूसरी साइड से भी खोल लिया है, और सब कुछ चेक करने के बाद में जो मुझे इसका जो प्रॉब्लम पता चला, वो ये पता चला कि इसका मदरबोर्ड ही चेंज करना पड़ेगा पूरी तरीके से। पहले इसके अंदर जो जिनका एक पैड है, वो खुद भी रिपेयर का काम करते हैं। इसके अंदर सिर्फ साउंड का प्रॉब्लम था, लेकिन पैड ये चालू था। उन्होंने किसी सर्विस सेंटर में इसको रिपेयर करने के लिए दिया, उन्होंने पूरा पैड ही डेड करके उनको हाथ में पकड़ा दिया, ठीक है। और मदरबोर्ड उनका पूरा शॉर्ट हो गया, उन्होंने हीट वगैरह उसमें लगा दी, तो पीसीबी वगैरह उसकी फूल गई, इस वजह से मदरबोर्ड ही पूरा ख़त्म हो गया। तो सारा कुछ चेक करने के बाद, सब कुछ चेक करने के बाद इसके अंदर नया मदरबोर्ड डालेंगे हम, और मदरबोर्ड डालने के बाद ही अब इसकी आगे की स्टोरी का पता चलेगा। मदरबोर्ड डाल दिया भाई इसके अंदर नया, ठीक है। बिल्कुल सील पैक नया मदरबोर्ड डाला है इसके अंदर, अभी डाला ये ब्रांड न्यू मदरबोर्ड मंगवाया है, देख सकते हैं। और उसको ऑन कर रहे हैं, फिर अडाप्टर लगाया है।
हुआ रहा उसका बटन, और ये हो गया आपका ऑन, ठीक है। और ये आपका हो गया भाई चालू। ठीक है, और आपका चालू हो चुका है।